कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं, बस सुनते रहिए। खामोशी भी एक ज़बान होती है। इस तरह मेरी खामोशी गूंजे, गोया हर सिमत से आवाज़ आए। ये आवाज़ है खामोशी। दूर वादी में दूधिया बादल, झुक के पर्वत से प्यार करते हैं। दिल में नाकाम हसरतें लेकर हम तेरा इंतज़ार करते हैं। चाँद मध्यम है, आसमां चुप है, नींद की गोद में जहाँ चुप है। चाँद तो छुप गया बादलों के पीछे, लेकिन भीगती हुई बारिश में ये पेड़ों की कतारें यही कह रही हैं कि इन बहारों के साए में आ जा, फिर मोहब्बत जवां रहे ना रहे, ज़िंदगी तेरे नामुरादों पर कल तलक मेहरबा रहे ना रहे। चाँद मध्यम, ये साहिर साहब के अल्फाज हैं। और इस वक्त मैं फुक्कट में हूँ। थाईलैंड का जो टूरिस्टिक एक लॉकेट है वो है फुक्केट। सामने इधर पीछे की तरफ समंदर, ये एक छोटा सा गांव और ये बरसती हुई बारिश की बूंदें और याद आता हुआ बहुत चलता हुआ कारवां बादलों का। साहिर साहब के अल्फाज, मदन मोहन जी की धुन और लता जी ने किस एहसास में नलिनी जयवंत के लिए गाया। सुनील दत्त साहब की ये पहली फिल्म थी रेलवे प्लेटफॉर्म 1955। तब तक वो बलराज दत्त थे, बाद में उनका नाम हो गया था सुनील दत्त। ये गीत कुछ इस तरह के आ जाते हैं याद मुझे, और मैं जिन जगहों पर जाता हूँ ये वीडियो इसीलिए कैप्चर करता रहता हूँ कि फुर्सत में बैठ कर के जब दिन चाहे इन वीडियोस को देख लूँ। और बड़ा अच्छा भी लग रहा है, खुशी हो रही है कि मैं कम से कम उड़ान ले सकता हूँ। ये भी कुदरत की मुझ पर बड़ी मेहरबानी है। दूर वादी में दूधिया बादल, झुक के पर्वत से प्यार करते हैं, दिल में नाकाम हसरतें लेकर हम तेरा इंतज़ार करते हैं। कितना खूबसूरत इमेज है। वो बादल छू रहे हैं चोटियों को पहाड़ों की, और मोहब्बत का जज्बा तो उनमें भी है। कहीं ये मोहब्बत कबूल होती है और कहीं हो के रह जाती है, जिसे कहते हैं फिजूल होती है। लेकिन मुझे लगता है कि मोहब्बत फिजूल कभी नहीं होती। जब भी कभी होती है तो कुछ दे के ही जाती है, और कुछ ना सही कम से कम कुछ दर्द तो मिलते ही हैं छुट जाने पे, रुखसती पे। और फिर क्या बात कही जाने सार अख्तर साहब ने, कुछ दर्द कलेजे से लगाने के लिए। कारवां शुरू हुआ ख्यालात का, बस बढ़ता चलता चला जाता है। ये शहर बड़ा अलबेला, हर तरफ लगा एक मेला, कुछ और भी तो है आगे, तू चला चल मेला। भाई एक अजीब से नए से शहर में खूबसूरत से जब आ जाओ तो बहुत सारी चीज़ें आपको नई दिखाई देती हैं। जैसे वो एक अचानक वाटर का इस तरह से नीचे आ जाना, वो भी एक बड़ा खूबसूरत मंजर सा दिखाई देता है। मैं ये सब का सब एकदम से ये तो जब कुछ नई चीज़ें दिखाई दे तो मन पसंद होता है। मेरा ख्याल है कि इस शहर में आकर के अभी कुछ और हिस्से मुझे एक्सप्लोर करने हैं, और थोड़ी देर आराम करने के बाद फिर मुझे आगे बढ़ना है। तो अभी हम इस जगह को अपने तरीके से देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। ए बस
बस ये होने वाला है वाटर बॉर्न, ये इसी का इंतज़ार कर रहा था मैं। ये मस्तियाँ, ये बहार, दिल हो चला बेकरार, मैं गिरता हूँ, मुझे थाम लो, भीगे लबों से मेरा नाम लो, क्या मौसम है ऐ दीवाने दिल, चल कहीं दूर निकल जाए, कोई हमदम है चाहत के काबिल, इसलिए हम ठहर जाएं। इतना खूबसूरत माहौल है और इस माहौल में आकर इस गीत का अचानक मुझे याद आ जाना और मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़, ये मस्तियाँ, ऑल टाइम ग्रेट मोहम्मद रफ़ी साहब। और ऐसे मनाज़र में आकर के इतनी हरियाली के बीच जहाँ रास्ते भी इतने सुंदर हैं, इन गीतों को गाना मेरे लिए तो एक बड़ा ही सुखद अनुभव है। बहुत सी बातें करता रहता हूँ, बहुत सी बातें कहता रहता हूँ, कुछ आगे बढ़ूँगा। थैंक यू। तेरा कोई साथ ना दे तो तू खुद से प्रीत जोड़ ले, बिछौना धरती को कर ले, अरे आकाश ओढ़ ले, यह पूरा खेल अभी जीवन का तूने कहाँ है खेला, चल अकेला चल अकेला चल अकेला, तेरा मेला पीछे छूटा राही चल अकेला, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে तो भी एकला चलो एकला चलो एकला चलो, बेकार किसी के इंतज़ार में जीवन व्यर्थ करने से बेहतर है सुनसान सी पगडंडियों पे चलते चले जाओ और एक वक्त आता है खुद से खुद का रास्ता ख़त्म हो जाता है और ज़िंदगी को एक नई दिशा मिल जाती है। ये फूल तो मुझे कुछ इसी तरीके से दिखाई दे रहा है, सुख से जीता हुआ, इत्मीनान से जीवन का अमृत पीता हुआ ये फूल। और ये बड़ी सुहानी सी सफर शुरू हुई है और माहौल बड़ा खुशगवार है क्योंकि बारिश हो रही है, बंदे की आवाज़ भी आ रही है, ये अपना गीत गा रहा है और मुझे भी गीत गा रहा है, रुक जागी बस में यार की बसी जुल्फ़ में आई है सबा प्यार की। इंसान कितना कह रहे अपने आपको, मैं बहुत अच्छा गाता हूँ लेकिन कभी फजली की आवाज़ सुनती हूँ, जो नैसर्गिकता फजली की आवाज़ में होती है वो आपको ढूंढे कहीं मिलते हैं क्योंकि ये नेचुरल फ्लेवर है उसका। सुबह सुबह उठ करके अगर कॉफ़ी का एक कप पी लिया जाए और चारों तरफ नज़र दबा के देखी जाए तो ये हल्की हल्की बारिश इतनी खुशनुमा नज़र आ रही है और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि वाकई दिन को शुरू करने का ये कितना अच्छा तरीका है। एक क्लोज व्यू मैं ज़रूर लेना चाहता हूँ और उससे ये मालूम हो जाएगा कि भाई ये जो जगह है वो है कितनी सुंदर और कितनी खूबसूरत है। ये सब कुछ प्रकृति का कमाल है, माहौल बेमिसाल है। इधर देखिए उधर देखिए जहाँ देखिए कमाल ही कमाल है। इस तरह से
खूबसूरत सहर जब शुरू होती है तो फिर मन कहता है ना कि मेरे दिल अब ख्वाबों से मुंह मोड़ ले, बीती हुई सब यादें वहीं छोड़ दे, तेरे तो दिन रात है आँखों में दिलदार की। आहा, छोटी सी एक नन्ही सी चिड़िया उड़ती हुई इधर से इधर आई और मुझे तो सचमुच ऐसे मनाजिर में आकर के ज़िंदगी का लुत्फ़ नज़र आता। एक और परिंदा अपनी उड़ान लेकर चल दिया, क्योंकि सुबह सवेरे ये लोग भी चल देते हैं। इनकी अपनी बंजारगी है, इनकी अपनी आवारगी है और इनकी तो वैसे भी एक परिंदगी है, जिससे मुझे काफ़ी सबक मिला कि चलते रहो, जहाँ तक जाया जाए वहाँ तक जाओ और फिर उससे आगे जहाँ तक आप पहुँचेंगे और आगे भी दिखाई देगा। एक दिलकश सी सहर फिर शुरू हो चुकी है। कितना खूबसूरत है ये आलम। खाते हैं आज ठोकरें शहर में जिंदगी के हम, तुझसे चले थे दूर दूर, गम की शराब पी के हम, गम की शराब पी के हम तेरी तरफ बहक गए, तेरी तरफ बहक गए। ऐसा हमें नशा मिला। जिंदगी के मोड़ पर जो कोई रास्ता मिला, तेरी गली से जा मिला। हाँ वो नहीं खुदा परस्त, जाओ वो बेवफा सही, जिसको हो दीनों दिल अजीज, उसकी गली में जाए क्यों। देखो भाई, हम तो मोहब्बत में डूबे हैं उसकी, वो जो भी है जिस रूप में भी है, हम तो उस गली में जाएंगे ही। कुछ दर्दीले गीत याद आ जाते हैं जब ऐसे मनाजिर में हम आते हैं। न जाने कौन सा सुर जो अरसे से दबा होता है वो उभरने लगता है और मन कहने लगता है, वो मासूम सूरत, वो भोली निगाहें रहेंगी सदा दिल में आबाद होकर, जो पूरी हुई ना उसी आरज़ू में मिलेगा हमें चैन बर्बाद होकर, कि भूले से भी अब कभी मुस्कुराना न दिल चाहता है न हम चाहते हैं। जो सच था उसे एक फसाना बनाना न दिल चाहता है न हम चाहते। तेरे प्यार को इस तरह से भुलाना न दिल चाहता है न हम चाहते हैं।
ये दर्दीले गीत, इनका सोज ऐसा भी नहीं कि कोई परेशानी की वजह बनता है, एक सुकून सा मिलता है। स्वीट सलन म्यूज़िक ऑफ मेलंकली, एक अलग सा संगीत उसमें सुनाई देता है। जब तलक ना ये तेरे रस के भरे होठों से मिले, यूं ही आवारा फिरेगा ये तेरी जुल्फों के तले, गाए जाऊंगा वही गीत मैं तेरे लिए। जलते हैं जिसके लिए तेरी आँखों के दिए। मुसाफिर हूँ, पंथी हूँ, मुझे तो चलते जाना है। ज़िंदगी जो देती है मैं उसे कबूल करता हूँ, दुख नहीं मनाता किसी बात का, क्योंकि पंथी हूँ मैं उस पथ का, अंत नहीं जिसका। आस मेरी है जिसकी दिशा, आधार मेरे मन का। फिर भी मन करता है तुम पुकार लो, क्योंकि तुम बिन जीवन कैसा जीवन। बहुत देर से मैं इस पेड़ को देख रहा हूँ समंदर के किनारे, ये अपनी ही शान आन बान से खड़ा हुआ है, इसे किसी का इंतज़ार भी नहीं। कुछ कश्तियाँ उधर से आएंगी, मुसाफिर उतरेंगे और फिर इधर उधर हो जाएंगे, इसके पास तो किसी ने रुकना नहीं। मुझे कुछ यूँ लगता है ज़िंदगी भी इसी तरह से, लोग आते हैं चले जाते हैं, रुकता तो कोई है नहीं। विशाल अंतहीन समंदर और उसे तकता हुआ ये पेड़ मुझे बहुत मुतासर कर रहा है। ज़िंदगी में दुख सुख लगे रहते हैं, किसकी ज़िंदगी में दुख नहीं है, लेकिन दुख को सहने का एक तरीका यही है कि वो वक्त नहीं रहा तो रहेगा ये भी नहीं, बीत ये भी जाएगा। तुम रहे न तुम, हम रहे न हम। ये वक्त ही है जो हंसाता भी है, रुलाता भी है, सितम भी करता है, खुशी भी दे जाता है। कोशिश यही करनी चाहिए जैसा वक्त आए उसे स्वीकार किया जाए, और सच ही और रास्ता भी क्या है। शाम का सूरज बिंदिया बनकर सागर में खो जाए, सुबह सवेरे वो ही सूरज आशा लेकर आए। नई उमंगे नई तरंगे आस की जोत जगाए रे, आस की जोत जगाए। तुम आज मेरे संग हंस लो, तुम आज मेरे संग गा लो, और हंसते गाते इस जीवन की उलझी राह संवारो। तुम आज मेरे संग हंस लो, तुम आज मेरे संग गा लो। कितना गहरा अर्थ होता है इन गीतों में।
दुख में जो गाए मल्हारे वो इंसान कहलाए। जैसे बंसी के सीने में छेद है फिर भी गाए, गाते गाते रोए मयूरा फिर भी नाच दिखाए रे, फिर भी नाच दिखाए। तुम आज मेरे संग हंस लो, तुम आज मेरे संग गा लो, और हंसते गाते इस जीवन की मुझे राह संवारो। तुम आज मेरे संग हंस लो। लहरों का रेला है, अगर जीवन एक मेला है, खेला है, तो एक लहर आती है दूसरी जाती है, और उसी तरह से ज़िंदगी भी आगे बढ़ती है। हालात कैसे भी हों, घबराना नहीं, बस मुस्कुराना, और हर समस्या वक्त के साथ आती है और वक्त के साथ। ये पैगाम डूबते सूरज का और साहिल से टकराती हुई इन लहरों का। परसिस्टेंटली लग रही है आप अपने काम पे, बस रिजल्ट तो कहीं और से आता है। एफर्ट से होते हैं। ये बातें जितनी जल्दी समझ में आ जाएं, जीना आसान हो जाता है, वरना तो एक मुअम्मा है समझने का ना समझाने का। ज़िंदगी काहे को है, ख्वाब है जीने का। अथा और कुछ सफीने इस समंदर में तैरते हुए। उठा धीरे धीरे वो चांद प्यारा प्यारा, ये रात भीगी भीगी ये मस्त फिजाएं। उठा धीरे धीरे वो चांद प्यारा प्यारा। कुछ और भी गीत मुझे याद आ रहे हैं चांद को देख कर के, और उन्हें भी गाऊंगा, लेकिन ये तो चूँकि एकदम पर पहाड़ों के पीछे से उग रहा है, तो कुछ और थोड़ी देर में गाते हैं। आजा सनम मधुर चांदनी में हम, तुम मिले तो वीराने में भी आ जाएगी बहार। झूमने लगेगा आसमां। कितना सुहाना मंजर है, पहाड़ों के पीछे से चांद उगने की तैयारी कर रहा है। दरअसल शंकर जयकिशन के तो चांद से कोई ख़ास ही रिश्ते थे। तुम तो दिल के तार छेड़ कर हो गए बेखबर, चांद के तले जलेंगे हम ऐ सनम रात भर। तुम तो दिल के तार छेड़ कर। शर्माता संकुचाता आहिस्ता आहिस्ता कोहनियों के बल चलता हुआ, पहाड़ों की ऊंचाइयों को पार करता हुआ चांद बस निकलने को तैयार है। क्या कहा है चांद ने जिसको सुन के चांदनी हर लहर पे झूम के क्यों ये नाचने लगी। चलती हूँ मैं तारों पर, फिर क्यों मुझको लगता है डर। तेरा मेरा प्यार अमर। और इस गीत पे साधना जो दिखाई देती हैं, एक चांद जैसे ज़मीन पे उतराया होता है। ए चांद की ज़ेबाई तू झूल जब बाहों में, मदहोश बहारें भी लेने लगी अंगड़ाई। ए चांद। दिस इज़ ऑल्सो शंकर जयकिशन। कैसे गीत बनते थे और कैसे चांद को एक अकीदा पेश किया जाता था उस ज़माने में।
ए चांद ज़रा छुप जा, ए वक्त ज़रा रुक जा। एक बात है होठों पे, कह दूं तो करार आए, जीवन में बाहर आए। देखिए चांद कितनी आहिस्ता आहिस्ता आ रहा है पहाड़ के बाहर, और फिर उसके बाद रात भर इसने चलते रहना। और फिर शंकर जयकिशन, धीरे धीरे चल चांद गगन में। सचमुच मुझे समझ नहीं आता कि ऐसा क्या स्पेशल था चांद की कशिश में जो शंकर जयकिशन ने इतने गीत बनाए, और उसमें ज़्यादातर गीत तो शैलेंद्र जी ने लिखे, लेकिन जहाँ मौका लगता था हसरत जयपुरी साहब भी अपना काम कर देते थे। लेकिन ऐसा ही तो नहीं है कि चांद के ऊपर जो कॉपीराइट है वो शंकर जयकिशन का, और भी कई तरह के लोगों ने, संगीतकारों ने चांद पे गीत बनाए, और उन गीतों को एक के बाद हम एक याद करते हैं और गाते गुनगुनाते हैं। कुछ औरों का भी जिक्र कर सकते। चांद को क्या मालूम चाहता है उसे कोई चकोर। अलग तरह के संगीत है, पंचम ने भी कर दिया था। सुहानी चांदनी रातें हमें सोने नहीं देती। अब ये गीत पंचम का बनाया हुआ, लेकिन पंचम से पहले उनके अब्बा ने यानी बर्मन दादा ने जो गीत बनाया था, ओ हो खोया खोया चांद, उस बारे में थोड़ा सा और बात किए जाने की ज़रूरत है। लेकिन कितने सारे गीत हमें चांद को देखकर याद आते हैं, और हर गीत अपने आप में ओ चांद जहाँ वो जाए तू भी साथ चले जाना, कैसे है कहाँ है वो कुछ उनकी खबर लाना। बस ये आ गई पूर्णिमा, और पूर्णिमा आते आते चांद तो पूरे उफान पे आ जाता है, उरूज पे आ जाता है, और इतने सारे गीत मुझे याद आ जाते हैं। अरे फिल्मी गीतों का क्या, गज़ल में भी तो बशीर बद्र साहब ने कमाल किया था। एक टहनी पे चांद टिका था, मैं ये समझा तुम बैठे हो। क्या खूबसूरत ख्याल है ये, मैं ये समझा तुम बैठे हो। खो गई है आज मेरी हसरतें, हम तो कहते थे मिलेंगी चाहते चाहते, हाय क्या होना था और क्या हो गया। चांद मेरा बादलों में, मेरी दुनिया में अंधेरा हो गया। चांद मेरा बादलों में हो गया, चांद मेरा बादलों में। चांद जब खिलता है तो मन खिलता है, लेकिन चांद ने कोई जिम्मेदारी नहीं ली हमेशा के लिए कि वो ज़िंदगी में रहेगा ही। वो बादलों के पीछे चला जाता है और फिर लौट के आ जाता है, और अपने दुख में डूबा हुआ इंसान यही कहता है कि हम तो समझे थे मिलेंगी चाहते, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही मिला। ये जीवन का दस्तूर है, कहीं सुख है कहीं दुख है, हर पल कभी एक सा रहता नहीं। तो ये देखिए ना, अब ये चांद जो है फिर बादलों के पीछे जाएगा, फिर लौटेगा। यही अटखेलियाँ इसकी जो शोखी है, इसका जो एक तरीक़ा है ज़िंदगी में दूसरों को मुतासर करने का, और इसी के भुलावे में आकर इंसान फिर चांद के बारे में कहने लगता है
ए सनम जिसने तुझे चांद सी सूरत दी है, उसी मालिक ने मुझे भी तो मोहब्बत दी है। बस फिर उसके बाद जो जो होता रहता है वो सब स्वीकार करना पड़ता है। एक दृश्य है ऐसा मधुर सा, और कुछ गीत याद आ जाते हैं ऐसे में। जो दिन के उजाले में न मिला दिन ढूंढे, ऐसे सपने को इस रात की जगमग में डूबी मैं ढूंढ रही हूँ अपने को। ये रात भीगी भीगी, ये मस्त फिजाएं, उठा धीरे धीरे वो चांद प्यारा प्यारा। ला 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 ला। La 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 la, ah ha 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 ha, la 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 la.